3 अक्टूबर को 2:51 पर दिल्ली एनसीआर और आसपास के इलाकों में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। जहां भूकंप का सेंटर नेपाल बताया जा रहा है, वहीं दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में भी काफी तेज झटके महसूस किए गए हैं। नेपाल को भूकंप का सेंटर माना जा रहा है, जहां नेपाल में 6.2 मैग्नीट्यूड का भूकंप आया। वहीं भारत में भी काफी तेज झटके महसूस किए गए हैं। बिल्डिंग्स में मौजूद लोगों का कहना है कि हाल ही में आया भूकंप इतना जबरदस्त था कि उन्हें बिल्डिंग लहराती हुई महसूस हुई। क्या आपके इलाके में भी भूकंप के झटके महसूस हुए? अपनी बात हमारे साथ साझा जरूर करें। टू सी मोर सच अपडेट्स, टू सब्सक्राइब टू AGSKI 360।